टाइगर का बच्चा आज बिग बुल का शिकार करने के लिए आगे बढ़ रहा है। वह हल्के कदमों से सावधानी पूर्वक बढ़ते हुए धीरे धीरे बिग बुल के करीब पहुंच रहा है। बिग बुल को अभी तक इस खतरे का कोई अंदाजा नहीं है और वह बेफिक्र होकर घास खाने में व्यस्त है। ऐसा लग रहा है कि टाइगर का बच्चा एक योजनाबद्ध तरीके से हमला करने की कोशिश करने वाला है। वह नाले के पास से होते हुए धीरे धीरे बिग बुल के और करीब आ जाता है, लेकिन जैसे ही वह हमला करने ही वाला होता है, अचानक किसी डर के कारण पीछे हट जाता है और तेजी से भाग खड़ा होता है। भयभीत होकर वह दूर जाकर बैठ जाता है। क्या टाइगर का बच्चा कभी बिग बुल का शिकार कर पाएगा? यह देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें। धन्यवाद।